इस प्रस्तुति में भयानक बेस के साथ वाइब्रेशन भी शामिल है। मैं अपने सभी भाइयों से अनुरोध करना चाहता हूँ, थोड़ी ऊंची से दूरी बनाए रखें। हार्ट से संबंधित मेरे भाई कृपया सावधान रहें। आप चेतावनी को नजरअंदाज कर सकते हैं, लेकिन इसका परिणाम भयानक हो सकता है। मैं जानू डीजे मानिकपुर, ऑपरेटर रेहान, किंग ऑफ मानिकपुर, आप लोगों को एक संगीत से एक अनोखी दुनिया में लेकर चलता हूँ। फ्रीक्वेंसी चेक 1, हाई फ्रीक्वेंसी। सभी डीजे के दीवाने थोड़ा पीछे हो जाएं, क्योंकि मेरा प्रेशर झेलने की किसी में क्षमता नहीं है। हम है मानिकपुर की आन, बान, शान, जानू डीजे ऑपरेटर रेहान, मणिपुर वाले।